तो फ्रेंड्स आज हम बताएंगे आप अपनी गाड़ी की जो टाइमिंग चेन है, टाइमिंग चेन की जो साउंड है उसको कैसे कम कर सकते हो और टाइमिंग चेन कैसे एडजस्ट कर सकते हो। क्योंकि देखो बॉस, टाइमिंग चेन जब साउंड छोड़ती है तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, चेंज कर लेते हैं, या तो चेंज कर लेते हैं या तो रहने देते हैं। अगर आप चेंज करवाओगे तो होगा क्या, मान लो 220 की बात करते हैं, 200 रुपये की टाइमिंग चेन आते हैं, 200 से 250, और उसको चेंज करने में आपको क्लच साइड खोलना पड़ेगा, हिट के ऊपर खोलना पड़ेगा, ये सब बहुत सारा काम करना पड़ेगा। लेकिन एक छोटी सी काम करके आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। वो कैसे किया जा सकता है दिखाते हैं। एक्चुअल में जो टाइमिंग चेन का साउंड होता है, नॉइज़ होता है, वो कैसा होता है वही पहले आपको दिखा देता हूँ। क्योंकि बहुत से लोग जो होते हैं ओरिजिनल टाइमिंग चेन की साउंड जो है उसको पहचान नहीं सकते। क्लच की जो बैलेंसर होती है वो क्लच बैलेंसर की साउंड को लेके बोलते हैं टाइमिंग चेन की साउंड है। वैसा नहीं है, टाइमिंग चेन की साउंड कुछ अलग है। तो ठीक है, दिखाते हैं टाइमिंग चेन की साउंड कैसा है। यही है टाइमिंग चेन के साथ। तो अभी दिखाएंगे कैसे इस टाइमिंग चेन को आप एडजस्ट कर सकते हो, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा 20 रुपये में। इससे ज़्यादा खर्चा आपको नहीं होएगा। तो ये रहा टाइमिंग चेन। अब इसमें दो पैड्स लगते हैं जो कि जो आपकी चेन है, टाइमिंग चेन है, इन दोनों को इंजन के साइड से इंजन पे घिसने नहीं देता। तो ये जो पैड है ये एक्चुअल में प्लास्टिक्स के होते हैं। तो ये जो पैड है ये इस साइड लग जाता है, एक इस साइड वाला, और दूसरा जो है वो इस साइड ऐसे लगता है। अब यही जो है एडजस्टिंग के टाइम काम आता है। अब वो कैसे आते हैं वो देखते हैं। अब ये जो जगह है, आप ये जो होल देख रहे हो, ये आप एक मेटल स्पार्ट के साथ इंजन के अंदर लॉक हो जाता है और यहाँ पे ऐसे टच होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हो एक मतलब एक पॉइंट है, ये एक मेटालिक पॉइंट है। यहाँ इस साइड जो है मेटल है, इस साइड जो है प्लास्टिक्स है। अभी इसको ऐसे लगा देंगे और बारी है अभी एडजस्टर की। यही है टाइमिंग चेन एडजस्टर। अब ये कैसे काम करता है यही पहले जानना ज़रूरी है। तो ये एडजस्टर के ऊपर एक 10 नंबर वाली बोल्ट रहती है। इसको आप अगर खोल लेंगे तो यहाँ पे आपको एक होल मिलेगा, और इसको एडजस्ट करने के लिए आपको एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत होगी। तो स्क्रू ड्राइवर से आप अगर इस होल के अंदर ऐसे क्लॉकवाइज घुमाओगे तो आप देख सकते हो ये जो एडजस्टर है ये अपने आप अंदर आती रहेगी। अब यहाँ से अगर आप छोड़ोगे तो ये बाहर चला जाएगा। फिर से एक बार दिखा देता हूँ। ये जो है ऐसे अंदर चले आएगी, यहाँ लॉक हो जाता है, और यहाँ पे अगर आप एक छोटी सी झटका देते हो तो ये बाहर निकल जाता है। अब जब आपकी टाइमिंग चेन नया होती है तब एडजस्टर छोटा रहता है, और जब ये धीरे धीरे लूज होता है, मतलब मानो चेन ऐसे ऐसे लूज हुआ, ऐसे लूज हुआ, तो ये एडजस्टर क्या करता है, इसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करते करते इसको आगे की तरफ पुश करता है। लेकिन इसकी जो लिमिट है आपने देखा ये ज़्यादा नहीं है। तो कुछ टाइम, एक टाइम के बाद जब चेन लूज होता है तब क्या होता है, ये जो आप जगह देख रहे हो इन दोनों के बीच में गैप हो जाता है। इन दोनों के बीच में जब गैप आ जाता है तब एडजस्टर जो है पैड को टच नहीं करता, ऐसे दूर खड़ा रहता है। तभी जो है ये चेन लूज हो जाता है, और ये जो आवाज़ आपने कुछ देर पहले सुना है ऐसा होता रहता है। अब आपको करना क्या है, एक छोटी सी 10 नंबर वाली बोर्ड्स ले लो। अब इसको जो है एडजस्टर के ऊपर ऐसे बिठा दो और इसको वेल्डिंग कर लो। अब होगा क्या, इसके अंदर जो गैप आपको बढ़ रहा है उस गैप को ये कवर कर देगा। अब इसको रिपेयर करने का एक दूसरा तरीका भी है। इसके अंदर ये जो होल आप देख रहे हो इसके अंदर जो है एक ऐसे बॉल्स आप ले सकते हो, बॉल जो एक बॉल से ही काम चल जाएगा, साइकिल रिपेयर शॉप से आपको आसानी से मिल जाएगा। तो ये बॉल जो है इसको इसके अंदर दे दो। आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, लेकिन ये बॉल अंदर चला जाने के बाद इसको, ये जो बोल्ट्स है इसको टाइट करना है। मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप ऐसे छोटा सा नट लगा दो, जो सबसे बेहतर तरीका है, और इसको वेल्डिंग करने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा 20 रुपया लगेगा। तो मैंने जो है एक वेल्ड किया है वो आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी एडजस्टर को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको वापस से एक छोटी सी स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी,
और इससे आप जो एडजस्टर है इसको पीछे की तरफ खींचिए और थोड़ा स्मूथनेस के साथ करना, क्योंकि अगर उसको झटका लगता है तो एडजस्टर वापस बाहर निकल जाएगी। और अब धीरे से जो है इसको इंजन के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल कर लेने के बाद इसकी जो बोल्ट्स है उसको आप फिट कर दीजिए और टाइट कर दीजिए। और टाइट हो जाने के बाद आप वापस से स्क्रू ड्राइवर लेके उस होल के अंदर जाके जो एंटी क्लॉकवाइज आपने क्लॉकवाइज घुमाया था तब आप एंटी क्लॉकवाइज आपको घुमाना है। और इससे होगा क्या, आपकी जो टाइमिंग चेन एडजस्टर पीछे की तरफ आ गया था वो वापस से आपकी पोजीशन जो है वो ले लेगा। और उसके बाद इसके ऊपर जो 10 नंबर वाली बोल्ट लगे रहती है उसको लगा देना है आराम से। बस यहाँ तक आपका काम फिनिश। तो अभी ये हो जाने के बाद अभी हम दिखाते हैं अपनी गाड़ी की साउंड।